अगर कभी रेलवे ट्रैक पर महाराजा एक्सप्रेस और मेडिकल रिलीफ ट्रेन दोनों एक साथ खड़ी हो तो रेलवे किसे पहले जाने देगा। और हाँ, ये सवाल बहुत से सब्सक्राइबर्स ने पूछा है, तो आइए जानते हैं इसके बारे में। लेकिन इससे पहले रेल फैन वाले इस वीडियो को एक लाइक कर देना। तो इसका जवाब है मेडिकल रिलीफ ट्रेन, क्योंकि रेलवे में जान बचाने वाली ट्रेनों को हमेशा टॉप प्रायोरिटी मिलती है। और वहीं महाराजा एक्सप्रेस भले ही लग्जरी और टूरिस्ट ट्रेन हो, लेकिन मेडिकल रिलीफ ट्रेन का काम हादसे या आपदा में फंसे लोगों की मदद करना है।